नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर प्रांजलि आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे YouTube चैनल में। दोस्तों आज का वीडियो मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो में से एक है। बहुत सारे लोगों ने मुझसे बोला कि मैम कफ का एक सेपरेट वीडियो बनाइए। तो दोस्तों आज हम कफ यानी कि खांसी के बारे में बात करेंगे कि खांसी क्या होती है, इसके पीछे क्या क्या लक्षण होते हैं, क्या क्या कारण होते हैं, साथ ही इनकी कैटेगरीज के बारे में बात करेंगे। दोस्तों कई तरह के कफ होते हैं, लोग उसको डिफ्रेंशिएट नहीं कर पाते कि किस तरह का कफ उन्हें है, क्योंकि ये बहुत लंबा टॉपिक है, इसलिए मैंने इसको दो पार्ट्स में बनाया है, पार्ट 1 पार्ट 2। पार्ट 1 में दोस्तों हम पहले कफ के बारे में जानेंगे, साथ ही उसके दो पार्ट को मैं जो दो सब टाइप्स हैं इसके, उसमें मैं इस पार्ट में इसको कवर करूंगी। सेकंड वीडियो में हम उसके जो और पार्ट्स बाकी रह जाएंगे उसके बारे में हम बात करेंगे दोस्तों। तो देर ना करते हुए दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें, साथ ही जो बेल आइकन दिया हुआ है उसको प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए ताकि आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन ज़रूर मिलते रहें। चलिए अब शुरू करते हैं कफ के बारे में। दोस्तों कफ आपके बॉडी का एक तरह का एक्शन है, रिफ्लेक्स है या एक प्रक्रिया आप समझ सकते हैं, जिसमें आपका शरीर जो आपका थ्रोट है या आपका जो ब्रीदिंग पैसेज है उसमें जो म्यूकस है या माइक्रोब्स हैं या कोई फॉरेन इरिटेंट्स हैं या फिर आप सिंपल बलगम समझ लीजिए को बाहर निकाल के उस पैसेज को क्लियर करने का काम करता है। आप सभी कफ शब्द से या खांसी शब्द से बहुत अच्छे से वाकिफ हैं, इसको इतना डिटेल में एक्सप्लेन करने की आवश्यकता नहीं है। बात करते हैं हम उसके कारणों के बारे में कि क्या हो सकता है, क्योंकि फ्रीक्वेंट कफ अगर किसी को फ्रीक्वेंट खांसी आ रही है इसका मतलब उसके शरीर में कहीं ना कहीं इन्फेक्शन ज़रूर है। तो कारणों की अगर हम बात करें दोस्तों, कारण इसमें मिलते हैं कि आपके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कहीं इन्फेक्शन हो, साथ ही आपको या तो अस्थमा की प्रॉब्लम हो या आपको गैस्ट्रोइसोफेजियल रिफ्लेक्स एक तरह की डिजीज़ होती है ये हुआ हो, कुछ मेडिकेशन होती हैं जैसे ACE इनहिबिटर्स हैं उनमें भी खांसी आती है, हार्ट फेलियर में खांसी आती है, लंग्स ट्यूमर में खांसी आती है, सपोज कॉमन कोल्ड की अगर प्रॉब्लम हो उसमें खांसी आती है। तो ये इनके कुछ कारण होते हैं दोस्तों। तो ये हो गए इनके कारण। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि ये कितने टाइप्स का होता है। तो टाइप को डिफरेंशिएट करने के लिए दोस्तों बहुत सारी कंफ्यूजन वाली चीज़ें हैं इसमें, इसलिए मैंने इसको दो पार्ट में कैटेगराइज किया है। एक पार्ट में हम उसके टाइप को एक्यूट, सब एक्यूट और क्रॉनिक में डिवाइड करेंगे। दूसरे पार्ट में हम इसके करेक्टर के बेसिस पे कि किस तरह की खांसी है उसके बेसिस पे हम इसको ड्राई कफ, मॉइस्ट कफ, क्रूपी कफ और वूपिंग कफ में डिफरेंशिएट करेंगे दोस्तों। तो ये मैंने इसको दो पार्ट में कैटेगराइज कर दिया है ताकि आप इसको आसानी से समझ सकें। दोस्तों सबसे पहले इसके टाइम और ड्यूरेशन के बेसिस पे जो मैंने कैटेगराइज किया है उसके बारे में बात करते हैं। एक्यूट कफ क्या होता है? एक्यूट केस जब भी शब्द यूज होता है मीन्स कभी अचानक से जो चीज़ शुरू होती है थोड़े से ही समय अंतराल के अंदर और वो अपने डेफिनेट टाइम पीरियड के अंदर खत्म हो जानी चाहिए। तो एक्यूट कफ अगर किसी को है दोस्तों तो वो 1 हफ्ते से लेकर 3 हफ्ते के अंदर समाप्त हो जाना चाहिए और वो प्रॉपरली खत्म हो जाना चाहिए। अगर ऐसी सिचुएशन है तो हम उसको एक्यूट कफ के अंदर रखेंगे। नंबर 2 आया सब एक्यूट केस, मींस अब अगर कफ आपका 3 हफ्ते से लेकर 8 हफ्ते तक के बीच में है लेकिन एंड होते होते अगर 8 वीक के अंदर ही वो खत्म हो गया है प्रॉपरली, मतलब उसके अब सारे सिम्टम जा चुके हैं, तो इसको हम सब एक्यूट केस में रखेंगे दोस्तों। नंबर 3 इज क्रॉनिक कफ। क्रॉनिक कफ ऐसा होता है दोस्तों कि जो 8 हफ्ते से भी आगे चला जा रहा हो और उसके सिम्टम्स आपको बने हुए हों, जैसे आप जानते हैं अस्थमा का केस है, तो ऐसी सिचुएशन को हम क्रॉनिक कफ में कंसीडर करते हैं दोस्तों। तो ये इसके टाइम और ड्यूरेशन के बेसिस पे हम इसको एक्यूट, सब एक्यूट और क्रॉनिक में रखेंगे दोस्तों। अब हम चलिए बात करते हैं इसके कैरेक्टर्स के बेसिस पे हम इसको कैसे डिवाइड करेंगे। सबसे पहले आया दोस्तों ड्राई कफ। ड्राई शब्द से आप समझ रहे हैं सूखी खांसी। सूखी खांसी क्या होती है दोस्तों? जब इंसान खांस रहा हो और कुछ भी बलगम नहीं आ रहा हो, सिंपल खांस रहा हो पेशेंट, तो इसको हम सूखी खांसी बोलते हैं। इससे में क्या कॉज होता है? ज़्यादातर जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, मतलब आपका ये थ्रोट ले लीजिए, नोज ले लीजिए,
इसमें अगर पेशेंट को इन्फेक्शन है तो ये सूखी खांसी या ड्राई कफ में आता है। जैसे फ्लू के इन्फेक्शन में भी ड्राई कफ मिलता है बहुत सारे पेशेंट्स में। लेकिन दोस्तों सिर्फ आप ड्राई कफ को ये समझ के मत छोड़ दीजिए कि हाँ ड्राई कफ है मतलब आपका अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्टेड होगा। बहुत सारे केसेस में लोअर ट्रैक्ट इन्फेक्शन में मिलता है, जैसे ब्रोंकेक्टाइसिस हो गया, ब्रोंकाइटिस हो गया, अस्थमा के केसेस में या निमोनिया के केसेस में भी बहुत बार ऐसा देखा गया है कि ड्राई कफ देखने को मिलता है दोस्तों। तो ये दोस्तों हो गया ड्राई कफ। बात करते हैं आप वेट कफ के बारे में। वेट कफ मतलब बलगम वाली खांसी। आप नाम से समझ गए होंगे कि जब खांसी आ रही है उसमें बलगम निकल रहा है, म्यूकस आ रहा है, देन इसको हम वेट कफ बोलेंगे या बलगम वाली खांसी बोलेंगे दोस्तों। इसमें यूजुअली क्या होता है दोस्तों, जो आपका लोअर ट्रैक्ट है वो इन्फेक्टेड मिलता है, मतलब आपके अब इन्फेक्शन ऊपर जो था, ये समझ लीजिए जो ड्राई कफ की सिचुएशन होती है तो थोड़ा सा कम इन्फेक्शन है। जब अगर वो आपका लोअर ट्रैक्ट इन्फेक्शन लोअर ट्रैक्ट में वो जाने लग जाए, मीन्स अब ये आपका नीचे और कफ पुराना होने लग गया है, मतलब अब वो नीचे की तरफ सेटल हो रहा है। तो जब बलगम वाली सिचुएशन मिल रही है मीन्स आपका अब लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्टेड हो गया है दोस्तों। इसमें आपको बलगम निकलता मिलेगा, म्यूकस आएगा। अगर आप डॉक्टर से चेक करा रहे हैं तो थोड़ा सा घड़ वाला साउंड आपको सुनाई देगा। विदाउट स्टेथोस्कोप भी पेशेंट आराम से सुना जा सकता है। अगर आप उसके सीने के पास ऐसे कान लगा के सुनिए तो आपको घड़ जैसा साउंड आएगा जब भी खांस रहा होगा इंसान। बच्चों में भी सुनाई देता है, जब खांसते हैं तो साउंड आता है वैसा। तो ये वेट कफ हो गया दोस्तों। थर्ड कैटेगरी है, थर्ड इसका टाइप है क्रूपी कफ। क्रूपी वर्ड जो है यूज होता है जब आपका लैरिंक्स यहाँ पे इन्वॉल्व हो और जो उसके ट्रैकिया आप समझ लीजिए विंड पाइप या जो श्वसन नली होती है दोस्तों, उसमें अगर सूजन आ जाए तो इस और बहुत सीवियर कफ होता है इसमें दोस्तों। एकदम बार्किंग कफ होता है, जैसे बहुत साउंड करता हुआ ड्राई कफ निकल रहा हो तो इसको क्रूपी कफ बोलेंगे। बहुत ज़्यादा इंसान खांसते खांसते बिल्कुल परेशान सा होने लग जाता है और यहाँ स्वेलिंग आ गई हो अंदर, आपको ऐसे बाहर से नहीं समझ में आएगा, लेकिन जो अंदर आपकी श्वसन नली है उसमें सूजन आ गए हो तो ये क्रूपी कफ कहलाता है। फोर्थ टाइप हो गया वूपिंग कफ। इसको कुकर खांसी भी बोलते हैं या पर्टूसिस बोलते हैं मेडिकल टर्मिनोलॉजी में दोस्तों। ये ऐसी सिचुएशन है जिसमें सीवियर कफिंग होती हो, आपका लोअर ट्रैक्ट बिल्कुल इन्फेक्टेड हो, पूरा साउंड फुल हो, पेशेंट इतना ज़्यादा एकदम 5 से 10 बार लगातार खांसते जा रहा हो और ये एक स्टेज में आता जाएगा, जैसे लगातार इंसान थोड़ी देर तक खांस ही रहा है, इतना खांसता है बेचारा पेशेंट कि उसके चेहरा बिल्कुल रेड पड़ जाएगा। कभी कभी बच्चों में तो एकदम ब्लू सा चेहरा होने लगता है कि टेम्परेरी ऑक्सीजन इतना शरीर में कम होने लग गया है, जिसके वजह से उसका पूरा चेहरा ही एकदम ब्रीथलेस फील करने की वजह से पूरा चेहरा लाल पड़ने लगता है, कभी नीला होने लगता है ऑक्सीजन डेफिशिएंसी से। तो ये हो गया वूपिंग कफ दोस्तों। अब ये कुछ इन्फॉर्मेशन हो गई कफ के बारे में। अब हम शुरू करते हैं ट्रीटमेंट प्लान पे। तो आज मैं आपको सिर्फ ड्राई और वेट कफ के बारे में बताऊंगी। पार्ट 2 में मैं आपको क्रूपी और वूपिंग कफ की मेडिसिन बताऊंगी, क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा दोस्तों। तो अब चलिए शुरू करते हैं ड्राई कफ की मेडिसिन के बारे में। दोस्तों सबसे पहली मेडिसिन है एकोनाइट 30। ये दोस्तों बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। अगर आपका कफ एकदम शुरुआत का है, मीन्स आपका बच्चा या कोई बड़ा भी थोड़ा सा ठंड में, आजकल ठंड बहुत ज़्यादा हो रही है, तो ठंड के एक्सपोजर में जैसे निकला, ठंडी हवा लगी और उसके बाद उसको बहुत सीवियर खांसी, सूखी खांसी आनी शुरू हो गई, तो दोस्तों सिर्फ इस एकोनाइट 30 की 2-2 बूंद दिन में 4 बार आप 2 से 3 दिन तक ले लीजिए। अगर ये शुरुआती टाइम का ही है तो ये इसको उसी स्टेज में ही ठीक कर देगा। दूसरी मेडिसिन है दोस्तों ड्राई कफ के लिए ब्रायोनिया अल्बा 30 पोटेंसी में। ये मेडिसिन भी बहुत ही अच्छी काम करती है, स्पेशली ड्राई कफ में। और थोड़ा सा भी अगर पेशेंट मूव कर रहा है, मूवमेंट्स दे रहा है, तो उसकी खांसी और बढ़ने लग जाए और इतनी खांसी आए कि खांसते खांसते उसके सर में, सीने में, सब में दर्द होने लग जाए, तो ये मेडिसिन दोस्तों उस पर बहुत ही अच्छी काम करेगी। स्पेशली जब वो लेटा है तो उसको सफोकेटिंग जैसा फील होगा, रात में वो सो नहीं पाता तो वो बार बार उठ के बैठ जाएगा ताकि उसको सफोकेशन जैसा ना लगे। अगर ऐसी जैसी सिचुएशन आपके साथ या आपके बच्चे के साथ हो रही है तो आप ब्रायोनिया अल्बा की 30 पोटेंसी को 2 बूंद दिन में 3 से 4 बार लें दोस्तों, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे।
तीसरी मेडिसिन है दोस्तों ड्राई कफ के लिए कॉस्टिकम 30 पोटेंसी में। ये भी एक बहुत अच्छी मेडिसिन मानी गई है ड्राई कफ के लिए, स्पेशली बूढ़ों में और बच्चों में। अगर खांसते खांसते यूरिन इनवॉलेंटरी पास हो जाए, मतलब खांसते खांसते यूरिन पास हो जा रही है, तो ये दवा उन पे बहुत ही अच्छी काम करेगी। स्पेशली शाम के समय उनको अगर कफ बढ़ जा रहा है और थ्रोट में थोड़ी सी इचिंग जैसी इरिटेशन फील हो, कि जैसा लग रहा हो कि यहाँ गले में कुछ खराश जैसी हो रही है, उसके बाद खांसी आनी शुरू हो जाए और खांसते खांसते उनको यूरिन तक पास हो जाए, ऐसी मेडिसिन के ऐसी सिम्टम्स के लिए आप कॉस्टिकम 30 पोटेंसी में 2 बूंद दिन में 3 बार यूज करें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे दोस्तों। नेक्स्ट मेडिसिन की हम बात करेंगे। अब हम बात करते हैं वेट कफ की मेडिसिन के बारे में। तो वेट कफ की नंबर 1 मेडिसिन है दोस्तों हिपरसल्फ 30 पोटेंसी में। दोस्तों हिपरसल्फ कफ के लिए बहुत ही अच्छी मानी गई है। जब पेशेंट में कफ हो, स्पेशली अगर जैसे उसके बॉडी का कोई पार्ट खुला रह जाए, सपोज ठंड के एक्सपोजर में आ रहा है, हाथ पाँव कहीं से खुला है या सर में ठंड लग रही है, उसके बाद उसको कफ आना शुरू हो जाए, जो कफ है दोस्तों वो येलो थिक कलर का म्यूकस निकले या बलगम वैसा आपके निकले या पेशेंट को निकले, तो आप उसको हिपरसल्फ 30 पोटेंसी में 2 बूंद दिन में 3 बार दीजिए, उसको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। नेक्स्ट मेडिसिन की हम बात करेंगे दोस्तों वेट कफ के लिए काली बाइक्रोम 30 पोटेंसी। दोस्तों ये टॉप रेमेडी मानी गई है वेट कफ के लिए, कि अगर आपको गले में स्टिकी फील करके जो इसमें जो कफ या बलगम का जो सिम्टम होता है, जो बलगम है ऐसा फील होता है कि बिल्कुल गले में चिपका हुआ है, और जब उसको बहुत एक्सर्शन देकर बहुत ही एक्सर्ट करके जब खांस निकालेगा तो वो एकदम चिपका चिपका सा बलगम निकलता है, उसकी जबान तक में चिपकता है, इतना स्टिकी बलगम निकलता है दोस्तों उसको। साथ ही पूरा जो चेस्ट है वो आपको ऐसा लगे कि फुल है म्यूकस से और बहुत एक्सर्शन लगाना पड़ रहा है, खास खास के बलगम को निकालना पड़ रहा है। काली बाइक्रोम 30 पोटेंसी में 2 बूंद दिन में 3 बार दें, बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे आपको। थर्ड मेडिसिन दोस्तों डल्का मारा 30 पोटेंसी। दोस्तों ये मेडिसिन स्पेशली विंटर सीजन के में बहुत अच्छी काम करती है। अगर ठंड के समय ये ठंडी के दौरान अगर आपको खांसी हो गई हो और वो बलगम वाली खांसी हो, लेकिन वो जमी जमी सी खांसी हो, शरीर से बाहर ना निकल रही हो, तो और बहुत ज़्यादा एक्सर्शन देने के बाद थोड़ा सा बलगम बाहर आता हो, लेकिन आपको फील हो रहा हो कि अंदर बलगम सेटल्ड है, तो ये दवा उस पर बहुत ही अच्छी काम करेगी। तो डल्का मारा 30 पोटेंसी में 2 बूंद दिन में 3 बार ले, आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। दोस्तों एक बात और, अगर आपको कोई सिम्टम्स मिक्स मैच करते हुए लग रहे हैं कि 1-2 मेडिसिन के मिक्स सिम्टम्स आ रहे हैं, तो आप साथ में भी उन 2 दवाओं को ले सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आज दोस्तों मैं इसको यहीं पे ख़त्म कर रही हूँ। इसका नेक्स्ट पार्ट दूसरा वीडियो फिर से अपलोड होगा, जिसमें मैं क्रूपी कफ और वूपिंग कफ के बारे में इंफॉर्मेशन दूंगी, साथ ही उसकी मेडिसिन भी बताऊंगी। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।